With that big political story, Prime Minister Nawaz Sharif has been sacked. With Sharif gone, what happens? This is the end of the road for Nawaz Sharif. His political career is finished. Supreme Court verdict. Just sacked by the Supreme Court. Sharif was the only Pakistani Prime Minister to have at least tried to improve relations with India. Who can India talk to now in Pakistan? ਇੱਕ ਮਿੰਟ ਭੇਜੋ ਦੱਸੋ ਬੇਦੀ ਛੀਨੇ ਜਾਣਾ ਜਾਂ ਬੇਦੀ ਛੀਨਾ ਅੱਛਾ ਬੇਦੀ ਛੰਨਾ ਬੇਦੀ ਦੋ ਸੜਕਾਂ ਹੋਣੀਆਂ ਨੇ ਤੁਸੀਂ ਸੱਜੇ ਹੱਥ ਹੋਣਾ ਵਾ ਖੱਬੇ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ ਮੇਰਾ ਨਾਮ ਜਗਤਾਰ ਸਿੰਘ ਆ ਮੈਂ ਨਾਨਕ ਸਿੰਘ ਦਾ ਛੋਟਾ ਭਰਾ ਵਾਂ ਮੇਰੇ ਭਰਾ ਨੂੰ ਵਾਪਸ ਜਲਦ ਤੋਂ ਜਲਦ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਲਟਾ ਦੇਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਦਿਸ ਇਜ਼ ਨਾਨਕ ਸਿੰਘਸ ਯੰਗਰ ਬ੍ਰਦਰ ਜਗਤਾਰ ਹੂ ਸਟਿਲ ਵੇਟਸ ਫਾਰ ਅ ਬ੍ਰਦਰ ਹੀ ਹੈਜ਼ ਨੈਵਰ ਨੋਨ In 1984, Nanak Singh was just 7 years old when he went wandering into the fields. This was a time before border fences, and the child inadvertently crossed over into Pakistan. He was last rumored to be in Lahore's Court Lakhpat jail. 33 years later, lost to his family and his country, Nanak Singh continues to change fortunes and fuel political ambitions in Punjab. ਉਦੋਂ ਬੜਾ ਨੁਕਸਾਨ ਹੋਇਆ ਜਦੋਂ ਵੰਡ ਹੋਈ ਆ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵੀ ਬੰਦੇ ਮਾਰੇ ਗਏ ਅਤੇ ਸਾਡੇ ਵੀ ਮਾਰੇ ਗਏ ਇੱਧਰ ਅਤੇ ਬੜੇ ਸਾਡਾ ਕੋਈ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਨੁਕਸਾਨ ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਹੋਇਆ ਪਿੰਡ ਦੇ ਵਿੱਚ I traveled 30 kilometers west of Amritsar to a small village called Jati Umra, which had nothing to do with Nanak Singh. Until July this year, when its special link with Pakistan forced it into the limelight. ਇਹ ਪਿੰਡੂ ਵਿਕਾਸ ਦੇ ਪੰਚਾਇਤ ਵਿਭਾਗ ਪੰਜਾਬ ਮੀਆਂ ਮੁਹੰਮਦ ਸ਼ਾਹਬਾਜ਼ ਸ਼ਰੀਫ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਪੰਜਾਬ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਅਤੇ ਸਰਦਾਰ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ ਸਿੰਘ ਬਾਦਲ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਪੰਜਾਬ ਵੱਲੋਂ ਸਰਦਾਰ ਸੁਖਬੀਰ ਸਿੰਘ ਬਾਦਲ ਉਪ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਪੰਜਾਬ ਜੀ ਦੀ ਹਾਜ਼ਰੀ ਵਿੱਚ ਪਿੰਡ ਜਾਤੀ ਉਮਰਾਂ ਨੂੰ ਮਾਡਲ ਪਿੰਡ ਬਣਾਉਣ ਲਈ 3,35,57,00,000 ਰੁਪਏ ਦੇ ਸਮੁੱਚੇ ਵਿਕਾਸ ਦੇ ਕੰਮਾਂ ਦਾ ਨੀਂਹ ਪੱਥਰ ਮਿਤੀ 15/12/2013 ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਕਰ ਕਮਲਾਂ ਨਾਲ ਰੱਖਿਆ ਗਿਆ ਸਰਦਾਰ ਮਨਜੀਤ ਸਿੰਘ ਮੀਆਂਵਿੰਡ MLA ਹਲਕਾ ਬਾਬਾ ਬਗਾਲਾ ਜੋ ਪੂਰੇ ਸੰਸਾਰ ਕਾ ਭਲਾ ਹਰ ਇੱਕ ਇਨਸਾਨ ਕਾ ਭਲਾ ਮੰਗਦੀ ਹੈ ਅਰਦਾਸ ਹਰ ਇੱਕ ਕੋ ਸੁਖੀ ਅਤੇ ਸੁੱਖ ਦੇਣਾ ਚਾਹੁੰਦੀ ਅਰਦਾਸ ਸਵੇਰ ਸਵੇਰ ਸਵੇਰੇ ਜੀ ਉੱਠਦੇ ਹਾਂ ਪਹਿਲੇ ਗੁਰੂ ਦੇ ਦਰਸ਼ਨ ਕਰਨਾ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲੀ ਬਾਤ ਆ ਅੱਛਾ ਲੱਗਦਾ ਸਵੇਰ ਸਾਰਾ ਦਿਨ ਵਧੀਆ ਰਹੂਗਾ ਪ੍ਰਾਰਥਨਾ ਅਰਦਾਸ ਬੇਨਤੀ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਇੱਥੇ ਨਾ ਨਵਾਬ ਜਿਹੜਾ ਨਵਾਬ ਸ਼ਰੀਫ ਆ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਬਾਬਾ ਜੀ ਦਾ ਜਿੱਥੇ ਘਰ ਸੀ ਉਸ ਘਰ ਦੇ ਉੱਪਰ ਮੁੜ ਕੇ ਪਿੰਡ ਵਾਲਿਆਂ ਨੇ ਰਹਿ ਕਰਕੇ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਸਾਹਿਬ ਬਣਾਤਾ ਇਸ ਟਾਈਮ ਉਹ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਜਗ੍ਹਾ ਦੇ ਉੱਪਰ ਬਣਿਆ ਹੋਇਆ ਮੰਨ ਲਓ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਪਹਿਲਾਂ ਮੀਆਂ ਨਵਾਬ ਸ਼ਰੀਫ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਪੁਰਖੇ ਰਹਿੰਦੇ ਸੀ ਦੇ ਵੱਡੇ ਮਤਲਬ ਇੱਕੋ ਹੀ ਘਰ ਸਾਡੇ ਮੁਸਲਮਾਨਾਂ ਦਾ ਸੀ ਮਤਲਬ ਜਦੋਂ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੀ ਵੰਡ ਉੱਧਰ ਚਲੇ ਗਏ ਆ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਸਾਡੇ ਪਿੰਡ ਪੂਰੇ ਸਿੱਖ ਹੀ ਰਹਿ ਗਏ ਪੂਰਾ ਪਿੰਡ ਜਿਹੜਾ ਸਿੱਖਾਂ ਦਾ ਵਾ ਇੱਥੇ ਕੋਈ ਦੂਸਰੀ ਨਹੀਂ ਗਈ ਨਾਲੋ ਨਾ ਇੱਥੇ ਬ੍ਰਾਹਮਣ ਹੈਗਾ ਨਾ ਹੀ ਇੱਥੇ ਮੁਸਲਮਾਨ ਹੈਗਾ ਮਤਲਬ ਪੂਰਾ ਪਿੰਡ ਜਿਹੜਾ ਵਾ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਘਰ ਹੈ ਪੂਰੇ ਸਿੱਖਾਂ ਦੇ ਘਰ ਆ ਮਤਲਬ ਪੂਰੀ ਫੈਮਿਲੀ ਜਿਹੜੀ ਸਿੱਖਾਂ ਨੂੰ ਬਿਲੋਂਗ ਕਰਦੀ ਇਹ ਨੇ ਮੇਰੇ ਚਾਚਾ ਜੀ ਸਰਦਾਰ ਕੇਰ ਸਿੰਘ ਇਹ ਨੇ ਡਾਕਟਰ ਦਰਬਾਰ ਸਿੰਘ ਮੇਰਾ ਨਾਮ ਹੀਰਾ ਸਿੰਘ ਆ ਮੇਰਾ ਖੇਤੀਬਾੜੀ ਦਾ ਨਾਲ ਟਰਾਂਸਪੋਰਟ ਦਾ ਕੰਮ ਤੁਸੀਂ ਇੱਥੇ ਰਹੇ ਹੋ ਜਾਤੀ ਉਮਰੇ ਪੂਰੀ ਉਮਰ ਹਾਂਜੀ ਪੂਰੀ ਜਿਉਂ ਜਨਮ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਅੱਜ ਤੱਕ ਜਾਤੀ ਉਮਰੇ ਜਦੋਂ ਸਵੇਰੇ ਉੱਠਦੇ ਹਾਂ ਮਤਲਬ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਸਾਹਿਬ ਆਏ ਮੱਥਾ ਟੇਕਿਆ ਘਰ ਗਏ ਘਰ ਜਾ ਕੇ ਪਹਿਲਾਂ ਮੱਝਾਂ ਨੂੰ ਵੇਖਣਾ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਪਿੱਛੇ ਜੋ ਗੋਬਰ ਗਾਬਰ ਉਸ ਕੋ ਹਟਾਓ ਗੋਬਰ ਕੋ ਸਾਈਡ ਕਰਕੇ ਉਹਨਕੋ ਚਾਰਾ ਡਾਲੋ ਚਾਰਾ ਪਾ ਕੇ ਅਤੇ ਫਿਰ ਉਹਨਕੋ ਦੇਖਣਾ ਵੀ ਅਭੀ ਟਾਈਮ ਹੋ ਗਿਆ ਉਸਕੀ ਚਵਾਈ ਭੈਂਸ ਕੀ
गाँव की दूध निकाल लेना, दूध निकाल के उसको पानी पुनी ढा के फिर उसको बांध देना। जाति उम्रे बारे सब तो चंगी गल और सब तो माड़ी गल थानू की लगती है? देखो सब तो चंगी गल साडा पिंड दा एक दूजे ना हर एक दा दुख सुख दा भाईवाल बनता वा, मतलब हर एक एक दूजे दे मतलब दुख सुख दे विच सहायक हुंदा वा। माड़ी गल कोई है नहीं? माड़ी गल तो इहदी कोई नहीं। आज से 10 दिन पहले हम यहाँ पे पाकिस्तान के प्रधानमंत्री नवाज शरीफ, उनका एक पैतृक गांव है जाति उमरा में जो हमारे अमृतसर डिस्ट्रिक्ट तरन तारण में पड़ता है, तो हम लोग उनके वहाँ पे दादाजी की कब्र है वहाँ पे। तो जब एक साल पहले हम नानक सिंह की रिहाई के लिए वहाँ पे गए थे, वहाँ पे जो उनका घर है नवाज शरीफ जी का, वहाँ पे गुरुद्वारा बन चुका है और उनके दादाजी को हमने इतनी रिस्पेक्ट दी, उनकी कब्र के ऊपर हम लोगों ने चादर चढ़ाई ताकि नानक सिंह की रिहाई को संभव किया जा सके। उस बच्चे की क्या गलती थी? वो पिछे जी एक बार इतने आए थे, मजार पर चादर चढ़ा गए, वो बोलते भी साडा मतलब उधर लड़का जो छोटा जहा सी उदों वो 3-4 साल का सी, मतलब छोटा बच्चा सी, वो कितने बॉर्डर क्रॉस कर गया तो मान लो उधर जेल चा, मतलब हूँ मतलब साडे पिंड वालों को पता नहीं हूँ जेल चा की है, उन्होंने दसन मुताबक से वो इतने आए, वो मजार पर चादर चढ़ा गए। चलो पिंड वाले ने यही बोला भी चलो हो सके वो सरकार दोवें आपस मिल के वो बच्चे लेके वापस आ जाए। गांव वालों ने भी भरोसा दिलाया था कि हमारे कॉन्टैक्ट्स बड़े अच्छे हैं पाकिस्तान में, तो हम लोग आपकी मदद करेंगे। इतने जो कबड्डी वर्ल्ड कप होया वा उस टाइम लहिंदे पंजाब दे मुख्यमंत्री वालों इतने वर्ल्ड कप वेखण वास्ते आए, जदों पिंड जाति उमरा आए पहला गुरुद्वारा साहब मत्था टेक के अपने जो जद्दी घर उन्होंने, उस तो बाद अपने बाबा जी के मजार से आ के चादर चढ़ा के गए। नवाब शरीफ जो खानदान आ वो पूरा परिवार जोड़ा वा शरीफ परिवार, वो पूरा परिवार पिंड जाति उमरा इन्ना प्यार करता जितना अपना कोई रिश्तेदार प्यार करता। पहलों के कच्चे रस्ते से, जदों 2013 वर्ल्ड कप होया वा उस टाइम लहिंदे पंजाब के मुख्यमंत्री साढ़े पिंड आए आ, साढ़े भी मुख्यमंत्री साहब बादल साहब चीफ छोटे बादल साहब मान लो सारे आए ने, उस टाइम सानू इस सड़कां जिहड़ी देन दित्ती गई आ पंजाब सरकार वालों। पहलां कच्चे रस्ते ही कच्चियां फिरनियां साडियां मजार वा उन्हां दे पुरखियां दी, इहदे कारण ही साढ़े पिंड की जो तरक्की हुई आ इन्हां दे कारण ही हुई, मतलब जो शरीफ परिवार की बदौलत। पर जब इमीडिएट वो पाकिस्तान गवर्नमेंट मना करती है आज से 20 दिन पहले, तो इन बातों ने इतना हमें रोष इतना गुस्सा दिलाया हमारे स्टूडेंट्स को, और हम लोगों ने वहाँ पे वो गांव में गए जहाँ पे हमने चादर चढ़ाई थी, हमने उसको इमीडिएट रिमूव करा। जो एक पाकिस्तान गवर्नमेंट नारे लगाए हिंदुस्तान जिंदाबाद के नारे लगाए, उन्होंने आने के से नारेबाजी की थी गलत माजी, वो मुर्दाबाद जिंदाबाद करते सी, बाद जो पिंड वाले रोकता भी कम नहीं होना। आपने क्या किया उनको? मतलब वही हमने डका भी ये कम नहीं होना, जो इतने जो भी गल आ मान लो इतने कोई किसी के खिलाफ नहीं होनी चाहिए, मतलब ये नहीं आते भी तुम इतने आ के मुर्दाबाद करो, कोई परमिशन नहीं साढ़ा पिंड वालों, उन्होंने पुरखियों का ही जगह वा, पर अं नहीं चाहते भी इतने कोई गलत काम हो, ठीक है जो चंगा स्नेह देवे माड़े स्नेह वास्ते कोई नहीं। बस ये जगह जो था गाँव से आधा किलोमीटर अकेले में, चारों तरफ खेत थे और बीच में ऐसी कोई जगह थी और एक पगडंडी सा रास्ता था जो कि 200 मीटर का था, और जब हम वापस आ रहे थे तो देख रहे थे गांव के लोग सारे इकट्ठे होके आ रहे थे हमारी तरफ, जैसे हमने बहुत बड़ा कत्ल कर दिया हो, हमने एक गुनाह कर दिया हो कि कब्रों की भी रखवाली करें और वो हमारे सैनिकों के सिर काट के ले जाए। एंड इट इज सेज जस्टिस डिलेड इज जस्टिस डिनाइड, आज 33 साल हो गए हैं, मुझे नहीं लगता कि कोई फायदा है, मेरे हिसाब से तो ऐसी कब्र को फाड़ के फेंक देना चाहिए। A former MLA candidate from the breakaway Apna Punjab party, Kohli had failed to register an impact in the 2017 Punjab Assembly polls. Even the Nanak Singh case did not pay any political dividends for Kohli. But he still sees a great political opportunity being involved with this case. तो ये कहेंगे सर देखो हम पाकिस्तान को
से ज्यादा संबंध नहीं रखना चाहते और चाहते कि नानक सिंह वापस हम चाहते हैं कि नानक सिंह वापस आए और अपने गरीब माँ बाप का सहारा अपने गरीब माँ बाप का सहारा बने और यही हम रिक्वेस्ट कर सकते हैं। और नारायण सिंह केस के बारे में आप भी थोड़ा मुझे बता दो कि क्या उसकी हिस्ट्री क्या है। ये नहीं पता कुछ उनको बोलने दीजिए ना, तो मैं इनको बता देता हूँ। आप बोलोगे ये देश का मुद्दा और ISF एक ऐसा संगठन है जो रेवोल्यूशनरी थिंकिंग रखता है या क्रांतिकारी सोच रखता है, तो मैं किसी राजनीतिक पार्टी में ना जाकर ऐसे संगठन के साथ जुड़ना चाहूंगी जो देश हित की बात करता है। सर एक संगठन लोगों के हित के लिए काम करता है और मुझे अच्छा लगता है इनके साथ काम करना। सर ये संगठन एक हित के लिए काम करता है, अब मुझे अच्छा लगता है इनके साथ काम करना। जरूरी नहीं है कि मैं किसी भी पार्टीबाजी में जाऊं या कुछ और कोई सब सोचे, बस मैं नहीं कहती कि भी लोगों को ये सब सोचना चाहिए। जब तक कहते महिलाएं नहीं आगे बढ़ेंगी तब तक देश भी नहीं चलेगा। आज की डेट में देखा जाए तो महिलाएं सबसे आगे हैं, जेंट्स पीछे है, महिला आगे है। I'm standing in Amritsar's Jallianwala Bagh and behind me is the Shaheed Smarak, which was made to commemorate the martyrs who laid down their lives here. We are joined by Keshav Kohli, the president of the Independent Students Federation, which is in Amritsar. And for him, this symbol of martyrdom has become a symbol of defiance. So let's ask him what it means. Keshav ji, kaise hain aap? Badhiya sir, aap bas. To hum jis jagah khade hain Jallianwala Bagh, uske bare mein kuch bataiye aur uske liye aapke liye kya ahmiyat hai uski? सर जिस जगह पे आज हम खड़े हैं वो एक शहीदों की धरती है और गुरु नगरी में ये जगह है जलियांवाला बाग। और सबसे खुशी वाली बात यह है कि ये मेरे घर के वॉकिंग डिस्टेंस 1 किलोमीटर की दूरी पर ही है। तो हमारी स्टूडेंट फेडरेशन की बहुत जो अहम मीटिंग्स होती हैं या कुछ अहम मुद्दे होते हैं तो हम यहाँ पे जितने भी मेरे स्टूडेंट्स हैं वो जलियांवाले बाग में हम इकट्ठा होकर उसको इम्प्लीमेंट करते हैं। सर मैं आपको बताना चाहता हूँ कि जो ये शहीदी समागम है, क्या बोलते हैं, स्मारक जो शहीद स्मारक है जलियांवाला बाग, वो मेरे घर से बिल्कुल 5 मिनट की दूरी पर है वॉकिंग डिस्टेंस। नवाज शरीफ के जो दादाजी हैं वहाँ पे आपने पहले चादर चढ़ाई फिर चादर उतारी विरोध में, तो आपके विरोध करने ना करने से पाकिस्तान का क्या ताल्लुक है? क्योंकि चादर उतारने या चढ़ाने से आतंकवाद तो रुक नहीं जाएगा। आतंकवाद नहीं रुक जाएगा पर उस गूंगी बोली सरकार तक हम मैसेज तो दे सकते हैं जिसका ध्यान उस बच्चे की तरफ कभी था ही नहीं। फहीरा सिंह एंड दी अदर्स इन जाति उमरा, दिस ग्रेव इज नॉट अ पॉलिटिकल फ्लैश पॉइंट, इट्स अ पार्ट ऑफ देयर हेरिटेज, अ पार्ट ऑफ देयर सिंपल विलेज लाइफ। In Bedi Channa, Nanak Singh's mother misses him terribly. Nanak would be 40 years old today, but for Pyari Devi, he is still the 7-year-old who left from home and never came back. Nanak, what happened to Nanak? Nanak was kept. Germo Thili was here. Where was Nanak? Nanak Burji. Burji, where was Amritsar? No, Burji, Amritsar. Burji, here, Bajra Kandir. दो हज़ार 2013 में नवाब शरीफ दोहरे इलेक्शन जीतकर प्रधानमंत्री बने हैं। उस टाइम साढ़े पिंड जाती उमरा विच बहुत खुशी का माहौल और जश्न मनाया गया, लड्डू वंडे गए, भंगड़े पाए गए ढोल दे नाल, कि बहुत सानू खुशी हुई भी साढ़े पिंड दे पुरखियां दा मतलब वड्डे वड्डे पिंड वा वो जाके पाकिस्तान इन्नी वड्डी पोस्ट दे विराजमान होया, तो बहुत माण वाली गल सी जाति उमरे। पाकिस्तान ही जावांगे, मतलब 10-11 महीने दे विच मतलब गुरु नानक पातशाह का जन्मदिन हुंदा वा, मतलब उस जन्मदिन ते साडा मन दी ख्वाहिश है भी अं पाकिस्तान जाइए, सानू वीजा मिल जाए तो अं पाकिस्तान फिर महाराज के दर्शन गुरुद्वारा साहब के करके आईए, नाले ही अपने पिंड के मियाँ नवाज शरीफ परिवार में मिल के आईए। Like, share, subscribe and press the bell icon for notifications. This is India's Frontier Villages.